व्यूवर्स, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। व्यूवर्स, अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और बेल आइकन का बटन नहीं दबाया तो बराए मेहरबानी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को जो है वो लाइक एंड शेयर कर दें। व्यूवर्स, आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि सैमसंग का कोई भी आपके पास मोबाइल है, चाहे वो एंड्रॉयड है, चाहे वो जो भी मोबाइल आपके पास सैमसंग का है, अगर उसके वॉल्यूम में इशू आ रहा है तो उसके वॉल्यूम को आपने किस तरह से जो है वो ठीक करना है। तो बड़ा ही बेहतरीन और जो है वो लाजवाब आज मैं आपको ट्रिक बताने जा रहा हूँ। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आपने करना क्या है, आप सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद आपने चले जाना है साउंड्स के अंदर, साउंड एंड वाइब्रेशन के ऑप्शन में आपने जाना है। उसके बाद आपने वॉल्यूम पे चले जाना है। वॉल्यूम पे क्लिक करने के बाद अगर आपने देख लेना है कि आपका मीडिया के अंदर अगर आपका वॉल्यूम बिल्कुल ओके है, बिल्कुल आपने 100% इसे ऑन किया हुआ है, देन आपने जाना है इस बटन पे। इस पे जाके आपके पास लिखा हुआ आएगा मीडिया वॉल्यूम लिमिट, तो इस पे आपने क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके पास एक ऑप्शन आएगा ऑफ़ एंड ऑन का। इस बटन को आपने ऑफ़ होगा तो आपने इसे क्या कर देना है, इसे आपने ऑन कर देना है। तो ऑन करने के बाद ये आपके पास वॉल्यूम लिमिट आ जाएगी। तो अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी है, पसंद आई है, तो इसे लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।